गुल्लू बेटा वो मैजिक बॉल है। मैजिक बॉल तो इसे पानी में डालते ही 100 गुना बड़ी हो जाती है। दिल पापा ये मुझे एक दिला दो ना। पापा ने तो पूरा पैकेट ही दिला दिया। पता नहीं कब बदी होगी ये। गुल्लू बेटा पानी पिलाना जरा। लाता हूँ पापा। अरे ये तो तत में बदी हो गई। अरे कहाँ रह गया? बता गया पापा। न जाने पूरे दिन बाथरूम में क्या करता है। अरे ये क्या है? मेरी मैजिक बॉल। अले अबे क्या था ये? खाली तोड़ दी।